आपने मूवीज में कुछ ऐसे साउंड सुने होंगे जिन्हें आप रियल मान लेते हैं, लेकिन वो रियल नहीं नकली होते। कैसे, आइए जानते हैं इनके पीछे का फैक्ट। दिल की धड़कन की आवाज़ जो आप मूवीज में सुनते हैं वो कुछ इस प्रकार प्रोड्यूस करी जाती है। नेक्स्ट, जो मूवीज में बॉम्ब ब्लास्ट का साउंड आप सुनते हैं वो कुछ इस प्रकार से प्रोड्यूस करा जाता है। नेक्स्ट, बिजली कड़कने की जो आप साउंड सुनते हैं वो कुछ इस प्रकार प्रोड्यूस करा जाता है। नेक्स्ट, कोई भी मूवी में जब घोड़ा दौड़ता है तब उसकी दौड़ने की जो आवाज़ है पाँव में से जब निकलती है वो कुछ इस तरीके से प्रोड्यूस करी जाती है।